दोस्तों मैं ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਐਸਕੇ ਸਕਸੈਨਾ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਆਜ ਤੱਕ ਆਮਨੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇਸ ਵਕਤ ਅਸੀਂ ਜਲੰਧਰ ਦੇ ਰੇਲਵੇ ਸਟੇਸ਼ਨ ਤੇ ਖੜੇ ਆ ਆਓ ਅਸੀਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣੇ ਆ ਕਿ ਐਕਚੁਅਲ ਵਿੱਚ ਪੂਰੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੈ ਕੀ ਮਤਲਬ ਕੀ ਨਾ ਭਾਈ ਤੁਹਾਡਾ देवेंद्र कुमार यादव जी क्या बात इस वक्त आप लोग सभी लोग यहाँ पर एक साथ इकट्ठे खड़े हैं क्या पूरा मसला है क्या बात क्या है एक्चुअली सर आपको पता है हमारे प्रधानमंत्री साहब ने लॉकडाउन लगा दिया है और इतनी पब्लिक ये हमने नहीं इकट्ठी करी है हमारे प्रशासन ने इकट्ठी करवाई है सारे मजदूर हमारे प्रशासन ने इकट्ठा करवाया है ठीक है सेफ्टी कैटेगरी के नाम पे हमें एक्सपायर डेट के साबुन दिए गए हैं ठीक है और हमें कुछ नहीं मिला है और जो चीज़ वो हमसे करवाने की कोशिश कर रहे हैं वो प्रैक्टिकली अलग अलग होकर काम हो नहीं सकता वो सबको इकट्ठा होना ही पड़ेगा और जो पॉसिबल नहीं है इस टाइम पे सबको अपने घरों में रहने की बहुत ज़रूरत है आप काम करवाते हो दो चार आदमी करके करवाओ इतनी भीड़ इकट्ठी करवा के काम करवाओगे तो हमारी फैमिली और हमें बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये आपके सीनियर मौजूदा जो अधिकारी हैं उनसे बात की क्या नाम उनका सुभाष चंद्र शर्मा तो उनसे बात की आपने इसके बारे में उनका क्या कहना है उन्होंने जेई साहब को भेजा था और इससे पहले भी हमने उनसे एक बार बात करी कहते हैं ऊपर से ऑर्डर है हम कुछ नहीं कर सकते। इस वक्त आपको क्या लगता है जो आपके एक साथ काम करने से आपको कोई दिक्कत आ रही है या सरकार की तरफ से कोई मुहैया कुछ राशन या कुछ और फैसिलिटी आपको मिली? सरकार ने हमें जो भी दिया हमें वैसे तो मिला कुछ नहीं है मैंने आपको बताया इससे पहले कि साबुन भी एक्सपायरी डेट के मिले हैं मास्क और ग्लव्स वगैरह की तो दूर दूर की बात है सैनिटाइजर वगैरह तो मिला ही नहीं है और इतनी पब्लिक के साथ काम करना आप खुद सोच लो पॉसिबल ही नहीं है। कम से कम कितने लोग हैं यहाँ पर? जी कम से कम 40 से 50 लोग हैं आप देख सकते हो पीछे में। बात करें तो ये वो उजाला है जिनके साथ ये काम करते हैं इनका कहना है कि इनको भी सैनिटाइजर किसी प्रकार से नहीं किया जाता बेटी एक दिखा सकते हैं कि सारे के सारे जो इनके उजाला है जो आप यहाँ पर देख सकते हैं इनमें एक अगर बात करें तो एक सिस्टम को सबको 3 या 4 जने इसको लगे रहते हैं उठाने में काम होता है सोशल डिस्टेंस का बिल्कुल ध्यान नहीं रखा जाता। इसी सिलसिले में हम बात करेंगे कि भाई साहब से कि वो क्या कहना। भाई साहब क्या नाम आपका? संजीव कुमार जी जो लेटर आई हुई है जो रूल्स आई है उसके बीच में क्या आप बताइए कंसेशन क्या लिखा हुआ है? देखिए सर जी प्रिंसिपल चीफ इंजीनियर का लेटर निकला हुआ है उस लेटर में साफ डायरेक्शन दी हुई है कि प्रत्येक आदमी को जो है उनका जो टूल है जिनसे वो काम करते हैं उनको एक वो टूल दे दिया जाए और वो टूल जो है वो आपस में मिक्स ना करें। लेकिन हम लोगों का जो ट्रैकमैनों का वर्क है ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि हम लोग एक दूसरे को टूल शेयर ना करें और हम लोगों में एक पानी वाला छोड़ा जाता है वो एक पानी वाला एक गड़वी होती है उस एक गड़वी से सबको पिलाएगा वो गड़वी सबको शेयर हो रही है पानी सबको शेयर हो रहा है। जहाँ हम जाएंगे हम लोगों के हाथ ग्रीस से इतने गंदे हो जाते हैं कि हम लोगों को एक ही टोटी पे जाके एक ही टोटी इस्तेमाल करनी पड़ती है। तो जाहिर सी बात है कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली हम लोग आपस में एक दूसरे से मिल रहे हैं और उस लेटर के अकॉर्डिंग जो प्रिंसिपल चीफ इंजीनियर ने लेटर दिया हुआ उस लेटर में साफ लिखा हुआ है कि बिफोर और स्टार्ट यानी जब आप सुबह आते हैं तो आपको जो टूल दिया जा रहा है उस टूल को सैनिटाइज किया हुआ आपको मिलना चाहिए और शाम के टाइम जब आप वो टूल छोड़ के जा रहे हो तो उस टाइम पे भी वो टूल सैनिटाइज होना चाहिए और उसमें बाकायदा ऐसा कुछ नहीं हो रहा है और बाकायदा उस लेटर में ये भी मेंशन है कि आप स्टोर इम्प्रेस्ड के थ्रू आपको पैसा दिया जाएगा और आप स्टोर इम्प्रेस्ड के थ्रू जितने भी सेफ्टी इक्विपमेंट है वो आप ट्रैकमैनों को दीजिए ताकि जो कोविड-19 है उसका संक्रमण से वो अपने आप को बचाव कर सके अपनी फैमिली को वो बचा सके। ना हमें ग्लव्स दिए जा रहे हैं ना हमें मास्क दिए जा रहे हैं मतलब कोई ना हमें हैंड सैनिटाइजर दिया जा रहा है तो ऐसी कोई भी व्यवस्था हम लोगों को नहीं दे। आप देख सकते हैं कितनी गैदरिंग हो रखी है। बिल्कुल दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक तरफ कोरोना से लड़ने के लिए श्री प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हर प्रकार का जो यत्न कर रहे हैं हर प्रकार का सिस्टम चला रहे हैं सरकार की आगे का पालन हर इंसान कर रहा है मगर सरकार यहाँ पर बात कर रहे हैं कि सरकार की तरफ से इनको किसी भी तरह जो इन्होंने सब बताया किसी भी तरह से कोई भी सहूलत मुहैया नहीं करवाई। लोकल लेवल पे कोई काम नहीं हो रहा है ये बिल्कुल हमारे चीफ ट्रैक इंजीनियर साहब का ऑर्डर है जो डिस्ट्रेसिंग वर्क हम जो हर साल मतलब गर्मी आने से पहले सर्दी आने से पहले हम जो करते हैं जो हमारी ट्रैक की सेफ्टी के लिए बहुत ही जरूरी है। अगर ये काम हम नहीं करेंगे तो हमारा ट्रैक बकलिंग हो सकता है जिससे दुर्घटना को मतलब अगर ये टेम्परेचर एक्सीड कर गया तो उसके हम ये बाद डिस्टेंसिंग करवा नहीं सकते। तो ये हमारा इमरजेंसी वर्क है जो हमें करवाना ही पड़ेगा जिसका हमें चीफ ट्रैक इंजीनियर दिल्ली से ऑर्डर है कि हमें डिस्टेंसिंग वर्क करना ही पड़ेगा। तो इसमें हम सोशल डिस्टेंस मेंटेन करवा के ही करवाया जा रहा है। सर इनका कहना है कि जो ये काम है ये डिस्टेंस वाला काम है नहीं एक साथ नहीं कौन कह रहा है डिस्टेंस वाला काम नहीं है हम इनको 40 स्लीपर बांट के दे रहे हैं 40 स्लीपर का मतलब आपका 25 मीटर दूर हम एक बंदे को रख के चल रहे हैं उसमें भी अगर कोई प्रॉब्लम है तो बताओ।
भी लगी होगी सर देखो ऐसा है, रेलवे ट्रैक पर मालगाड़ी चल रही है, आपको ही पता है, ठीक है। इस मालगाड़ी की देखरेख करना हमारा काम है। अगर इसको हम ट्रैक को संतुष्ट या सेफ रख के नहीं चलेंगे, कोई दुर्घटना घट सकती है। अगर हम डिस्टेंसिंग का काम इस समय नहीं करवाएंगे तो हमारे लिए ये बिल्कुल ही मतलब उल्टा काम है हमारे लिए। बिल्कुल बिल्कुल। तो हमें ये करवाना ही पड़ेगा, और इसके लिए हम अपने लोकल लेवल पे कोई नहीं करवा रहे। हमारे ऑफिसर जो चीफ ट्रैक इंजीनियर हमारे दिल्ली साहब से बैठे हैं, उनका ऑर्डर फिरोजपुर है, फिरोजपुर से जालंधर सिटी है, उसके थ्रू ही काम हो रहा है। लोकल लेवल पे कोई नहीं करवा। बिल्कुल सर, ये वैसे भी जो वार्ड लेवल पे ही जो कार्य होता है, बिल्कुल सभी है। तो इस वक्त ये है कि इनकी अगर कोई समस्या है तो आपको सुनाने आ रहे हैं, तो इसका हल क्या है, किस तरीके से इनको सर्व किस तरीके से किया सर जाए? इनको हमें जो ऑर्डर मिला है कि आपने सोशल डिस्टेंस 1 से 2 मीटर की दूरी पे रख के सबको काम करवाना है, उस डिस्टेंस को मेंटेन करवा के ही काम करवाया जा रहा है। अगर हम लेवल क्रॉसिंग की बात की खोलने की बात करेंगे, उसमें इनको बताया गया था कि हमारा 12 से 14 मीटर का लेवल क्रॉसिंग होता है। अब 3 बंदे उधर लगो, 3 बंदा इधर लगो, हम उसमें सोशल डिस्टेंस मेंटेन करवा के ही काम करवाएंगे, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर ये कह रहे हैं हमने किसी भी कोई काम को नहीं करना, फिर इनकी मर्जी है काम नहीं करना ही, क्योंकि गाड़ी जो मालगाड़ी चल रही है उसको सेफली उसकी डेस्टिनेशन तक पहुंचाना हमारा काम है। अगर ये भी हम काम नहीं करेंगे तो हमें हमारी तरफ से मालगाड़ी खड़ी कर दो, हम कोई भी काम नहीं करेंगे फिर तो। बिल्कुल सर, और सरकार की तरफ से इन लोगों को कुछ मुहिमा, कुछ जो सेफ्टी के लिए कुछ प्रोवाइड होता है कि नहीं होता आपकी तरफ से? सर ऐसे है, हम अपने लेवल पे तो कुछ इनको परचेज करवा सकते हैं। हमें डिवीजन से मास्क और साबुन दिए गए थे जो इनको प्रोवाइड करवा दिए। कुछ ट्रैकमैन ने इनको लेने से इनकार कर दिया। उसका कारण ये था कि ये कह रहे मास्क बढ़िया क्वालिटी के नहीं है। अब भाई जो मास्क डिवीजन की तरफ से हमें आएंगे वही हम आगे प्रोवाइड करवाएंगे। हम कोई घर से लेने वाले तो है नहीं है। जब हमें कोई मेडिसिन की दुकान से अगर मिल जाए वो हमें बता दो यहाँ से मिलते हैं, हम वहां से परचेज कर लें। तो इनका ये भी कहना है कि सोप्स है, साबुन, वो एक्सपायरी डेट है, ऐसा कुछ है? मैंने इनको बता भी दिया था, ये एक्सपायरी डेट जून 2020 में होने वाली है। अभी भी इसमें 3 महीने का मतलब 3 महीने पड़े हैं। अगर हम